गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक। आफ्टर एवरी रिजल्ट थाउजेंड्स ऑफ कैंडिडेट बिकम हैप्पी बिकॉज दे गेट द जॉब एंड थाउजेंड्स ऑफ कैंडिडेट आल्सो बिकम अनहैप्पी ड्यू टू नॉन सेलेक्शन इन ए पर्टिकुलर एग्जाम। ईच वन ऑफ यू इज ट्राइंग योर बेस्ट टू गेट द सेलेक्शन एंड equivalent to number of vacancies the candidates get the selection. So on one hand we congratulate all the candidates those have got selection, and this year again hundreds of our channel subscribers got the success and we are posting their messages in our community just to honor them and to appreciate them. At the same time, there are a lot of candidates who missed the selection. They are no way inferior to anyone. They are capable. They are equally capable. So if you could not make it to the final list, don't get disheartened. Because this is a country where opportunities are limited and we are more those are aspiring for it. So in every selection few will get the chance to get qualified and others have to wait for their chance to get selected. So if a person could not get selected in this process, does not mean he or she is incapable of getting selection in future endeavors. I have seen people, those have got the selection in one go, those have got the selection after many attempts, maybe after 1 year, 2 year, 3 year, 4 year, 5 year, 6 year, even 7 years. So there are success stories across board ranging from 1 year to any number of years. So when success will come, there is no time frame. What is in our hands? In our hands is our effort. Our hands is our consistent and persistent effort. And in this series, we give you daily timetable. Many of you follow that timetable religiously. Many of you may be ignoring the advice given in that, and some of you may be partially implementing. My advice is, if you follow the advice in true spirit, you will feel the change in your performance. So by chance, if you have missed out this time, my advice is kindly go through the daily timetable videos, try to implement the ideas that is suggested in that, try to figure out your weak topics, focus on your weak areas, cover all the topic test, all the sectional mock test, full length mock test, use speed drill. This is a new tool. This is provided to help you to develop your speed and accuracy. And also you can join Smart Read, a new English course that will help you to build your English knowledge. So link of this mock test is available in description and comment column. Click the link, register, take annual plan or half yearly plan along with topic test, along with sectional mock test, along with speed drill and smart read, and apply coupon code AA03 to have 10% off. You can also buy these plans through SmartKida app. Also download the app, select these plans and apply coupon code AA03 to have 10% off. Also make a habit of reading current affair on daily basis. Two sources I have suggested. Go through both the sources. Both the links are available in description box. Use both the sources. Apply coupon code AA03 to have 10% off in these sources. So identify your weak topics. Don't get upset. Last time you missed, next time you can be winner. So be brave. Identify weak areas. Focus on weak areas. Improve your performance and get victorious. I am with you. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे.
एसबीआई जूनियर एसोसिएट का रिजल्ट आया, उसमें हजारों कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए और हजारों कैंडिडेट सिलेक्शन से रह गए। जो कैंडिडेट सेलेक्ट हो गए उनको बहुत बहुत मुबारकबाद। हमारे चैनल के सैकड़ों ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिनको सक्सेस मिली है, वो निरंतर अपने मैसेज भी भेज रहे हैं, उनको इनकरेज करने के लिए, उनको शाबाशी देने के लिए उनके मैसेजेस हम कम्युनिटी पर भी पोस्ट कर रहे हैं। जो लोग कामयाब हो गए हैं उनको बहुत बहुत मुबारकबाद, पर जो कामयाब नहीं हुए हैं उनको भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है। जो कामयाब नहीं हुए हैं ऐसा नहीं है वो किसी से इन्फीरियर है, ऐसा नहीं है वो किसी से कम है। हमारे देश के अंदर जो नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो लिमिटेड है और उनको चाहने वालों की संख्या अधिक है, तो इस कारण कई बार कुछ लोगों का इस साल होता है, कुछ लोगों का आने वाले वर्षों में सिलेक्शन होता है। यदि हम इस साल की सिलेक्शंस में भी देखें तो काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका हो सकता है पहली बार में भी हुआ हो, काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका 2 साल के प्रयास के बाद हुआ है, काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका 3 साल 4 साल 5 साल 6 साल 7 साल के प्रयास के बाद भी हुआ है। मींस जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उसमें हर तरह के कैंडिडेट हैं, जिनको जल्दी सिलेक्शन मिल गई है या जिनको लेट सिलेक्शन मिली है। इसलिए निरंतर प्रयास करते रहना, अपनी कमियों को ढूंढना, उन कमियों पे काम करना, ये हमें करना चाहिए। निराश होने से कुछ हाथ नहीं आएगा। रिजल्ट आया, हमारा नहीं हुआ, हम निराश हुए, इस निराशा से हमें जल्द से जल्द बाहर निकलना है और जल्द से जल्द बाहर निकल कर हमें आगे के एग्ज़ाम्स पे फोकस करना है। अब अगर आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में निरंतर एग्ज़ाम है अगस्त ऑनवर्ड्स। अब काफ़ी लोग जो हम डेली टाइम टेबल डालते हैं उन वीडियोस को देखते हैं, उनमें से काफ़ी लोग उसमें बताए रास्ते पर चलते हैं, कुछ लोग सिर्फ देखते हैं पार्शली इम्प्लीमेंट करते हैं और कुछ लोग देखने के बाद उसको निग्लेक्ट करते हैं। यदि अभी तक आपने उस बताए हुए रास्ते को नहीं आजमाया है तो मेरी एडवाइस रहेगी कि एक बार उस रास्ते को आजमा कर देखिए, क्योंकि जिन भी लोगों ने उन रास्तों को आजमाया है उनमें निश्चित तौर से इम्प्रूवमेंट आई है और हर साल इस चैनल के हजारों लोग कामयाबी पाने में सफल होते हैं, क्योंकि एक निरंतरता, एक सही दिशा में प्रयास हमें कामयाबी दिलाते हैं। जब भी हमें कामयाबी नहीं मिलती है तो पहला काम हमें ये ज़रूरी करना होता है कि हमारी कमी कहाँ पर है, हमारे वीक एरियाज़ कौन से हैं, उन एरियाज़ की लिस्ट बना के यदि हम उसके ऊपर सतत प्रयास करते हैं तो अगले कंपटीशन में हम कामयाब हो सकते हैं। हमें सारे के सारे टॉपिक टेस्ट अटैम्प्ट करने चाहिए, हमें सारे के सारे सेक्शनल मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करने चाहिए। अब स्पीड एंड एक्यूरेसी के लिए नया टूल स्पीड ड्रिल आ गया, उसको भी आपको अटैम्प्ट करना चाहिए, फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी आपको अटैम्प्ट करने चाहिए और इंग्लिश में नॉलेज बढ़ाने के लिए जो स्मार्ट रीड नाम का कोर्स लॉन्च किया गया है उसको भी आपको ज्वाइन करना चाहिए। ये सारे प्रयास आपको कामयाबी दिला सकते हैं। मॉक टेस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट में दिया है, इस लिंक को क्लिक करेंगे, रजिस्टर करेंगे, ईयरली प्लान ले लें या हाफ ईयरली प्लान ले लें, 7 के अंदर आप टॉपिक टेस्ट ले लें, सेक्शनल मॉक टेस्ट ले लें, स्पीड ड्रिल ले लें और स्मार्ट रीड कोर्स ले लें और कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। इसको आप स्मार्ट कीड़ा ऐप से भी ले सकते हैं, ऐप को डाउनलोड कर लेंगे, इन प्लान्स को सेलेक्ट कर लेंगे और कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। इसके अलावा रोज़ आपको करंट अफेयर करनी चाहिए। करंट अफेयर के 2 सोर्स मैंने बताए हैं, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, इन लिंक को क्लिक करके ये भी 2024 के आप कोर्स ले लीजिए और कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। निरंतरता, अपने अंदर निरंतर सुधार करना, अपनी कमियों को ढूंढना और निरंतर प्रयास करते रहने से ही कामयाबी मिलती है। निराश होने से आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा। काफ़ी लोग अपसेट हो जाते हैं, कुछ लोग सोचते हैं मैं छोड़ दूँ, मैं कुछ छोड़ कर लूँ, वो आपका व्यक्तिगत दृष्टिकोण है, मगर मेरी सलाह ये है कि यदि आप नज़दीक पहुँच चुके हैं सक्सेस के और अब कुछ और प्रयास करके सक्सेस मिल सकती है तो हमें सतत प्रयास ज़रूर करना चाहिए। अगस्त ऑनवर्ड इस साल के एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे, स्टेट बैंक आपने लड़ा, मेन तक आप पहुँचे,
तो नेचुरल है आप हजारों कैंडिडेट से आगे हैं, क्योंकि लाखों लोग प्री और मेन में बैठे होंगे, मगर आप मेन तक पहुंच गए थे। जब मेन तक पहुंचे हैं तो आप गिने चुने 80-85 हज़ार लोगों में हो, तो अगर आप थोड़ा और प्रयास करते हैं तो आपको कामयाबी मिल सकती है। जो लोग मेन तक नहीं भी पहुंचे थे, मार्जिनली रह गए थे, उन लोगों को भी सतत प्रयास करना चाहिए। निरंतर प्रयास ही हमें कामयाबी की मंजिल पर ले जाता है। निराशा हमें कुछ नहीं देती है। गॉड ब्लेस यू ऑल।